नमस्कार दोस्तों, वेलकम बैक टू माय मिनी ब्लॉग। यहाँ पर कंटिन्यू पता है 2 दिन से बारिश हो रही है और ऐसे मौसम में ना कहीं बाहर जा सकते हैं ना कुछ कर सकते हैं। शाम को मैंने अपनी गर्म चाय पी, बच्चों को फ्रेंच फ्राइज दी क्योंकि ऐसे मौसम में तो कुछ अच्छा चटपटा सा। तो शाम को सीधे मैं डिनर में ही खाना अच्छा सा बनाती हूँ। शाम को बनाई मैंने पाव भाजी, रायता, और यहाँ पर पता है पाव नहीं मिलते हैं तो ये वाले पाव यूज़ करे जाते हैं। इसे हॉट डॉग की तरह ये लोग यूज़ करते हैं, बट हम एज अ पाव यूज़ करते हैं क्योंकि सुबह को जो तो है हस्बैंड अपना खाना ले जाते हैं और बच्चे का स्कूल में जो है वो खाना मिलता ही है, तो इसलिए मेरा खाना दोपहर में कुछ ज़्यादा हैवी नहीं बन पाता है, तो रात में ही सीधे मैं अच्छे से डिनर बनाती हूँ। आफ्टर डिनर मेरा हमेशा से फिक्स कर रखा है मैंने कि बच्चों के साथ टाइम स्पेंड करना है, फ़ोन को बिल्कुल भी 1 घंटे तक टच नहीं करना है। तो बस बच्चों के साथ थोड़ा सा डिनर करने के बाद मस्ती करी, यहाँ पर कैरी अपना जंपिंग करती हुई, फिर आइसक्रीम इंजॉय करी सबके साथ बैठकर। तो ये हमारा फैमिली क्वालिटी टाइम होता है क्योंकि बच्चों को ये टाइम देना बहुत ज़रूरी होता है। सो इफ़ यू लाइक माई वीडियो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब माई चैनल। सी यू इन माई नेक्स्ट ब्लॉग। बाय बाय, टेक केयर।